गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज मैं आपको अपने छोटे से पोल्ट्री फार्म के बारे में बताऊँ जो मैंने पिछले 9 महीने से चलाया हुआ है। ये जो है बड़े बड़े ये मैंने 100 का बैच डाला हुआ है, बाकी मैंने सब सेल कर दिए। अभी यही बचे हुए हैं। ये जो नेक्स्ट बैच है ये 200 का डाला हुआ है। ये भी 1 kg के ऊपर हो चुके हैं अब। काम के साथ साथ में छोटा सा साइड बिजनेस ये है कि फीडर, जिसमें फीड डाली जाती है। इससे ना नीचे गिरती है ना तो ख़राब होती है। और ये पानी का ड्रिंक जिसमें पानी डाला हुआ है, जैसे जितना पानी पिएंगे उतना ही पानी बाहर निकलेगा, ना तो नीचे गिरना होगा और ना ही बार बार पानी डालने की ज़रूरत पड़ेगी। ये लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।